घूमने? ये बैठा है और बाहर बारिश हो रही है। हाँ, बाहर निकलने के लिए बैठा ही है। कहाँ जाएगा बता? इतनी बारिश हो रही है, कहाँ जाएगा बारिश में तू? हैं? कपड़ा भीग जाएगी तेरी। बादल चमक रहे हैं। हैं? कहाँ जाना है? देख कितनी जोर से आ गई ना बारिश। देख आ गई बारिश जोर से। देख देख, और बादल भी गरज रहे हैं, बारिश भी हो रही है। कहाँ जाएगा तू? हैं? बता, तेरे स्वेटर भीग जाएंगे सब। कहाँ जाएगा? कहाँ जाएगा सिंबा?